पर एक बात जरूर है कि मैं और सिद्धू बहुत अकटे थे हमारा दोनों का बहुत कैप्टन साहब के साथ हमने जंग भी लड़ी कैबिनेट में भी और कैबिनेट के बाहर भी जो उन्होंने कहा कि कमिटमेंट नहीं है सिद्धू दोस्त नहीं रख सकता एक तो क्लियर है ना बड़े की रिस्पेक्ट कर सकता है जब उसको प्रेसिडेंट बनाया आपने देखा होगा कि मैं नीचे बैठा था कई बार सिद्धू ने कहा क्या कहा पाजी ऊपर आओ पाजी ऊपर आओ मैं इसलिए नहीं गया कि जब कैप्टन अमरिंदर सिंह स्टेज पर बैठे थे उसने कैप्टन साहब की डिसरिस्पेक्ट की हम कैप्टन साहब के बहुत अगेंस्ट थे सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ी हमने पर जब अपने बुजुर्ग को ये देखा कि हमारे बुजुर्ग की रिस्पेक्ट नहीं हो रही हमने कहा कि जी काम नहीं चला पाएगा आप कहते हो तो आप मेरे पिता समान हैं चलो ना समझो अपना बड़ा भाई रिस्पेक्ट तो बनती थी ना सिद्धू की स्टेज पर जैसे उनके साथ हाथ नहीं मिलाया तो उस टाइम मैं तो वहां से पीछे हट गया भाई इसका पता नहीं ये तो सेल्फ स्टाइल है पता नहीं किसकी टांग में लग जाएगा तो अपनी टांग बचाओ पीछे हट जाओ सर कैप्टन साहब जो बात कहते हैं उस कि सिद्धू में कोई कमिटमेंट नहीं है सिद्धू के पीछे जाना ठीक नहीं वो फिर दोहरा रहे हैं देखिए आप मेरा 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 दिखे लिए दिखे लिए दिखे लिए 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 इसके लिए, लिए। इसके ऊपर बोलना सिद्धू के बोलना के क्यों क्योंकि मैं तो अब सिद्धू की वाइफ को कोर्ट में ही मिलूंगा पर एक बात जरूर है कि मैं और सिद्धू बहुत इकट्ठे थे हमारा दोनों का बहुत कैप्टन साहब के साथ हमने जंग भी लड़ी कैबिनेट में भी और कैबिनेट के बाहर भी जो उन्होंने कहा कि कमिटमेंट नहीं है सिद्धू दोस्त नहीं रख सकता एक तो क्लियर है ना बड़े की रिस्पेक्ट कर सकता है जब उसको प्रेसिडेंट बनाया आपने देखा होगा कि मैं नीचे बैठा था कई बार सिद्धू ने कहा कि आप कहा पाजी ऊपर आओ पाजी ऊपर आओ मैं इसलिए नहीं गया कि जब कैप्टन अमरिंदर सिंह स्टेज पर बैठे थे उसने कैप्टन साहब की डिसरिस्पेक्ट की हम कैप्टन साहब के बहुत अगेंस्ट थे सबसे ज्यादा लड़ाई लड़ी हमने पर जब अपने बुजुर्ग को ये देखा कि हमारे बुजुर्ग की रिस्पेक्ट नहीं हो रही हमने कहा कि ये काम नहीं चला पाएगा जो अपने बुजुर्गों की रिस्पेक्ट नहीं करते अदरवाइज आप कहते हो कैप्टन आप मेरे पिता समान हैं चलो समान ना समझो अपना बड़ा भाई समझ कर रही। रिस्पेक्ट तो बनती थी ना सिद्धू की स्टेज पर जैसे उनके साथ हाथ नहीं मिलाया तो उस टाइम मैं तो वहां से पीछे ही हट गया कि भाई इसका पता नहीं ये तो सेल्फ स्टाइल है पता नहीं किसकी टांग में लग जाएगा तो अपनी टांग बचाओ पीछे हट जाओ कैप्टन साहब देखिए बीजेपी कभी भी किसी सेकुलर आदमी को लाइक नहीं करती अमरिंदर सिंह सेकुलर है इसलिए नहीं पूछ रही तो राजस्थान को ठीक कर दिए लेकिन पंजाब ने इतना ने मैंने ठीक नहीं किया देखिए ये गलत बात है मेरे ख्याल सबसे ज्यादा लकी मैं हूं पूरे इंडिया में मेरे को जितने मेरे राजस्थान वाले हैं वो मेरे को भी प्यार करते हैं और मैं बड़े मान से कह सकता हूँ फख्र से कह सकता हूं कि राजस्थान में सबसे पहले कांग्रेस है उसके बाद कोई और बात है तो सर आप जब बेबाकी से बात करते हैं सोनिया गांधी जी से कैप्टन साहब की वापसी की वकालत करेंगे बात करेंगे देखिये कैप्टन साहब की एक बात है कैप्टन साहब की सोनिया जी के साथ उनके बहुत पुराने रिलेशन है उस, उनके वचोला बनने की किसी को जरूरत नहीं है तो ना ही हम उस लेवल के आप आप इंडिविजुअली तो वेलकम कर सकते हैं अगर कांग्रेस में मैंने इतना कुछ बोल दिया कि कैप्टन साहब के लिए और क्या बोलूंगे कैप्टन साहब मेरे साथ नाराज भी हैं क्योंकि सबसे ज्यादा क्लोज भी मैं था तो सबसे ज्यादा दूर भी मैं चला गया ये तो पूरे पंजाब को पता कि सबसे ज्यादा क्लोज मैं था और सबसे ज्यादा दूर मैं चला गया तो नजदीक आना भी टाइम तो लगता ही तो कैप्टन साहब ने बता दिया है मैं डिप्टी सीएम बना तो मैं तो यार मेरे सभी राजस्थानी बैठे हैं ये मंत्री भी बैठे हैं, प्रेसिडेंट भी बैठे हैं, तो उसने कहा कि राजस्थान से लिया है मैं तो मैंने तो इनको कहा यार जो मेरे पैसे मेरे को वापस तो कर दो ठीक <laughs> तो, है ना तो ऐसे एलिगेशन लगाने बिना सिर पैर के ये एक जो कांग्रेसी है वो नहीं कर सकता ड्रामेबाज कर सकता है ऐसे एलिगेशन. छोड़ना चाहते हैं यार मेरे को क्या मैं सिद्धू के बारे में बात ही नहीं करना चाहता ठीक है ना जो जिसके साथ भूल चाल नहीं है उसके अगेंस्ट बात करना ठीक नहीं चल रहा है यार मेरे को तो ये तो पता नहीं, नहीं। जिस दिन पार्लियामेंट खत्म होगी मैं तो भागूंगा जहां से हर रूम में देख लो एयर प्योरिफायर लगे हैं तो फिर भी उसका देखो कितना है टू थर्टी से नीचे जा ही नहीं रहा तीन मेरे अंदर लगे हैं और जाकर वो देख लो जिस देश में सांस लेना भी मुश्किल है वो तो देश चलेगा कैसे और राजधानी में नेता कह रहे हैं कि हमारी रैली आज थी, राजी लगाना गाड़ियां अंदर ना आ पाए वो तो वो तो देखिए कहते के, ना कि दुश्मन बात करे या न होने दुश्मन कभी अच्छी बात नहीं करता जो ना होने वाली बात है वो दुश्मन वो करता है उसका हमें मुकाबला करना होगा